बेटा, अब मुझे रोज बाजार जाकर सब्जी लाना मुश्किल है। तू मुझे एक फ्रिज खरीद दे। ठीक है माँ। इतना पैसा भी नहीं है कि फ्रिज खरीद लाऊं। माँ के सामने हीरो तो बनना ही पड़ेगा रे। जंगल जाके 2 पेंगुइन पकड़ के लाना होगा। ए बर्फ के गोदाम पेंगुइन, चलो मेरे साथ। मेरी माँ को फ्रिज चाहिए। अगर नहीं आए तो तुम्हें आइसक्रीम की दुकान में बेच दूंगा। माँ बाहर आओ, देखो तेरे लिए फ्रिज लाया। अरे ये तो पेंगुइन है रे, मुझे काटेगा रे। अरे माँ नहीं काटेगा, इनके पेट में इतनी बर्फ है कि तेरी सब्जियां साल भर ताजा रहेंगी। तो फिर ठीक है, घर के अंदर लेकर आओ। ये ले मेरी सब्जियां, अब इन्हें ताजा रख। अबे नालायक, तेरे चक्कर में मेरा घर फ्रिज बन गया है। अब बारी तेरी है। ऐसी चप्पल मारूंगी कि तेरा पिछवाड़ा डीजल बन जाएगा।